ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ 133 ਨੰਬਰ ਵੀਡੀਓ। ਡੱਫਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਪਿੰਡ ਜਿੱਥੇ 25 ਦਸੰਬਰ 2013 ਨੂੰ ਇਹ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਔਰ ਇਸ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਚ ਹੋਇਆ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕਪੂਰਥਲਾ ਵਰਸ ਮੌਲੀ ਵੈਦਵਨ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਰੌਚਕ ਮੈਚ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਸ ਮੈਚ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੈਂਟਰੀ ਆ ਉਹ ਮੱਖਣ ਹਕੀਮ ਕੌਰ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਔਰ ਕਮੈਂਟਰੀ ਸੁਣਨ ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਸਵਾਦ ਆਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੂਰਾ ਮੈਚ ਦੇਖ ਲਓ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦਿਓ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਵਾਸਤੇ। ਲਓ, ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ ਰੰਗ ਨੇ ਨਿਆਰੀ। ਲਓ, ਪਹਿਲਾ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਮੌਲੀ ਵੈਦਵਾਨ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਧਾਲੀਵਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ। ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਕਬੱਡੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲ ਇਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲ ਨੌਜਵਾਨ ਪੂਰਾ ਮੰਨਾ ਔਰ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦਾ ਇਹ ਖਿਡਾਰੀ 6 ਫੁੱਟ ਤੋਂ 6.25 ਫੁੱਟ ਦੇ ਕਰੀਬ ਕੱਦ ਹੋਣਾ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਧਰੇ ਪਾਸੇ ਲੰਬੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਖਾਡੂ ਵਾਲੀ ਹੈ ਜਿੰਦਰ ਦੀ ਯਾਦ ਦਵਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ। ਲਓ ਵੇਖੋ, 4 ਜਾਫੀ ਨਵੇਂ ਨਕੋਰ ਨਵੇਂ ਨਰੋਏ ਨੌਜਵਾਨ ਪਰ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ ਤਲੋਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਧਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਦਾਇਰੇ ਤੋਂ ਪੈਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਕਰਕੇ ਫਾਊਲ ਹੋਇਆ ਔਰ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਲਾਲਪੁਰੀਆ ਮੰਡਾ ਔਰ ਪੁਆਇੰਟ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦਾ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਤੋਤਾ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਰਾਏਕੋਟ ਵਸੀਆਂ ਦਾ ਬਲਜੀਤ ਤੋਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਾ ਬਸਿਆ ਹੈ। ਇਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਲਗਾਤਾਰ 2 ਪੁਆਇੰਟ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਰੇਡਰ ਨੇ ਉਧਰਲੇ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਉਧਰਲੇ ਨੇ। ਸੋ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ। ਇੱਧਰ ਟਿੰਕੂ ਖਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਜਿੱਥੋਂ ਦਾ ਜੀਤੀ ਖਹਿਰਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਬਾਰ ਹੀਰੋ ਸਟੇਡੀਅਮ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀਤੀ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਪੇਂਡੂ ਹੈ, ਖਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਨਿੱਕੂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਮਨੋਹਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਔਰ ਕਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਔਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸ਼ਗਬਰੂ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ। ਵਾਹ, ਸੋਹਣਿਆ ਨਹੀਂ ਰੀਸਾ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੇਡ, ਵਾਹ ਡਬਲ ਟੱਚ। ਧਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਵੀ ਇਹ ਸਰਕਲ ਸਟਾਈਲ ਕਬੱਡੀ ਹੈ, ਇਕੱਲੇ ਦੀ ਇਕੱਲੇ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਹੈ ਕਿ ਕਦੇ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਕਾਰਤੂਸ ਚੱਲੇ ਦਾ। ਖੇਡਾਂ ਚੋਂ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਜੱਫਾ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਦਾ, ਖੇਡਾਂ ਚੋਂ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਜੱਫਾ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਦਾ। ਉਧਰ ਰਾਜੂ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਔਰ ਇਧਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਕਾ ਪੱਤੜ, ਵਾਹ ਗੱਭਰੂਆ, ਇੱਕ ਖਹਿਰਿਆਂ ਵਾਲਾ ਕਾਕਾ, ਇੱਕ ਕਾਕਾ ਡੱਫਰ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਕਾਕਾ ਕਾਰੀ ਸਾਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਕਾਕਾ ਪੱਤੜ। ਇਸ ਲਈ ਮੌਲੀ ਵੈਦਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਲਈ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਪਾਵੀ ਰੇਸ਼ਮ, ਇਹ ਹੈ ਜਾਮਾ ਰਾਏ ਪਿੰਡ ਹੈ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਮਾਰੇ। ਮਨੀ ਜੀ, ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਰੇਅ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਕੋਲ ਸਪਰੇਅ ਭੇਜਿਓ, ਖਿਡਾਰੀ ਦੀ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਲਓ ਇਧਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਰੇਸ਼ਮ, ਜਾਮਾ ਰਾਏ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਰੇਸ਼ਮ ਰਜਿੰਦਰ, ਇੱਧਰ ਕੋਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਹੈ, ਲਓ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੋ ਔਰ ਇਧਰੇ ਪਾਸੇ ਰੇਸ਼ਮ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਮੁਕਾਬਲਾ। ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਬੱਜੀ ਧੌਲ ਉਖੜ ਦੇ ਪੈਰ ਵੱਜ ਗਈ ਕੈਂਚੀ, ਦਰਸ਼ਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ, ਇਹ ਹੈ ਲਾਡੀ ਨਾ ਸਿੰਪਲੀ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਹੈ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੱਡੇ ਸੂਰਮੇ ਖਿਡਾਰੀ ਦੇ ਧੌਲ ਮਾਰ ਕੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਕੱਦ ਕੱਦ ਛੋਟਾ ਹੈ ਵੱਡਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ ਹੈ ਵੀ ਮਾਰ ਧੌਲ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਲਟਾ ਕੇ ਸਿੱਟ ਲਿਆ ਔਰ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਲਈ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਲਓ ਰੂਬੀ ਹਰਖੋ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਉਧਰ ਨਾਲ ਕਾਲਬਾਂ ਵਾਲਾ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੁੰਮਾ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜਾਫੀ, ਅਮਨ ਥਿਗਲੀ ਔਰ ਗੋਗਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟ। ਲਓ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ, ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜੰਪ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੋਨੂ, ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕੋਈ ਲਗਭਗ 15 ਸਾਲ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨ ਸਿਰੇ ਦੀ ਖੇਡ ਖੇਡੀ ਹੈ ਔਰ ਜੰਪ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਰੁੜਕਾ ਪਿੰਡ ਦੇ 16 ਜੰਪ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਿਤਾਬ ਦਾ ਜੇਤੂ ਇਸ ਸਮੇਂ। ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਡੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਇਆ, ਸੋਨੂ ਬੜਾ ਤਜਰਬੇ ਕਰ ਖਿਡਾਰੀ, ਉਹ ਛੱਡ ਬਈ ਗੱਭਰੂਆ, ਪੁਆਇੰਟ ਸੋਨੂ ਦਾ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ, ਇਸ ਮੈਚ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਰੇਡ ਤੇ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ, ਅਗਲੀ ਤੇ ਵੀ ਮੌਲਾ, ਨਾਮ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਦਾ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੱਧਰ ਦਾ ਖਿਡਾਰੀ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੀ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੀ ਓਹਾਇਓ ਦੇ ਸਿਨਸਿਨੈਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੀ ਸੈਕਰਾਮੈਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਦੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਓ ਜੂਬਾ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੁੰਮਾ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਵੇਖੋ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਦੀ, ਛਾਂਡਲਾ ਸਰੀਰ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਉਣ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨੌਜਵਾਨ ਤੋਤਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੇਵੀਪੁਰੀਆ ਤੋਤਾ ਵੀ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਔਰ ਗੁੰਦਮਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਲਈ 4 ਜਾਫੀ, ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ
गुरमिंदर पहलवान के तौर पर गुरविंदर कालवा वाला है करतारपुर का एरिया पवित्र धरती है गुरुआ पीर पैगंबर की धरती है लो उधरी पासी कालवा वाली गुरमिंदर का लाया हुआ जफा है ते अगली रेड पौड़ी मैदान के नौजवान टिंकू अगली कबड्डी चल भी टिंकू अगली कबड्डी वेखदा भी मौली वैदवान तैयारी करी बैठे है दर्शकों दी निगाह टिकिया पई ने और इस कबड्डी कप का जो अगला मैच भी कुछ ही समय के अनाउंस टीम कर दी जाएगी है मनीवीर अगलिया टीमों भी हुण तो अनाउंस करा दिओ जो अगला मैच जिहड़ा है मैदान दे विच खेडिया जाना है सो इधरले पासे देखो सामने काका पत्तड़ उधर अमन थिगली रूबी हरख वाली है अपने साथियों नाल 24 23 22 सैकंड का समा 21 का समय लो देखो सामने और सिंह फस गए कुंडिया के फड़िया गुट बजी तौल उखड़े पैर पर नौजवान बहुत सोहना पॉइंट लगे काका वापस आता हुआ पॉइंट मौली वैदवान कबड्डी क्लब का है सो इधरले पासे देखो अगली कबड्डी पाउण लई फिर मैदान दे विच रेशम क्या बात रेशम एक रेशम मालवे का बड़ा मशहूर खिडारी हुआ है और एक रेशम तुहाडे सामने मैदान दे विच इस समय इस गबरू की पई हुई रेड के उपर दिखता है पहला तो जफा खा गया है इस डकन दे विच कामयाब हुंदा है हिसाब किताब बराबर करके वापस आता है ला भी कुलवीर सिंह डफर वेख दे पासे जीते करता होना भी ला के कपड़े मैदान दे विच आ जाइए और क्योंकि टीम बड़ी मशहूर है मेरा ख्याल है भी लाखा साहब यह भी दसणगे भी फाइनल दे विच जिहड़ियां पिंड पद्धर दीआं टीमां पहुंचियां ने वह किहड़ियां ने और उन्हां दा मुकाबला जिहड़ा है मैनूं लगदा फाइनल तो पहला होवेगा सो भी बहुत मैच बड़ा दिलचस्प हर साल हुंदा है फसवां मैच उधरले पासे देखो सामने मैदान दे विच इस गबरू की पकड़ है रजिंदर कोच साहब उन्होंने कोल स्प्रे है इधरले पासे वह लैके मैदान दे विच आउण लो अगली कबड्डी पाउण लई फिर हंदिया वाले पासे नूं वाधा होया है सिख सरदार सोनू जंप मैदान दे विच वाह सोनू बड़ा समा राज कीता है आज अजे भी चल रहा है बड़ा वड्डा नाम लो वेखो सामने ये तजर्बा बहुत हुंदा है आओ वेखो सामने बहुत सोहना बहुत सोहनी कोशिश की अपने अंदाज दे विच उसने और लै भी सोनू दर्शक चाहुंदे आ भी जंप तेरा कामयाब क्यों नहीं होया अज मार के कन्ना नूं हथ लाउंदा है भुल्ला बख्शाउंदा है उधर मौले दी पई होई कबड्डी पर सामने सुखा ना कामयाब और दरी पासी बहुत सोहना पॉइंट मौली वैदवान कबड्डी क्लब का है चाल भी मने पा भी कबड्डी वाह मन और मन में विचार है भी चार जाफी सामने बड़े है बड़े तिखे है और मेरे कहते भी चोटी के जाफी है मौली वैदवान के कबड्डी क्लब के और इधर पासे वेखदा भी इस नौजवानों कौन हौन कौन लती लगता जा गुट फड़ता है जा अपने अंदाज विच किहड़ा जफा मार पाउंदा है देखो इधर पासे नौजवान मन है तितलुच सिंह जी धामी साहब इशारा करते भी पॉइंट मीरी पीरी कबड्डी क्लब का यह पॉइंट मीरी पीरी कबड्डी क्लब का लो पानी पीने वास्ते थोड़े समय की ब्रेक है और फिर उस तो बाद अगली सूचना सुनीए आप शिविंदर सिंह जी लाखा साहब आई हुई है प्रमुख शख्सियतों बारे या कोई होर प्रबंधक वालों सूचना जी साझी करेंगे लाखा साहब हाँ जी प्रोफेसर साहब तुम फाइनल मैच का पूछा जी पिंड पद्धर का डफर ते धारीवाल 40 टीमां साढ़े कोल कल पहुंचियां सी बहुत दूरों दूरों लुधियाना फतेहगढ़ साहब अमृतसर जलंधर कपूरथला इस तो भी दूरों दूरों टीमां साढ़े कोल 40 पिंड पद्धर दीआं पहुंचियां सी सारियां टीमां दे विचों दो टीमां टॉप दीआं डफर ते धारीवाल दी उसका मैच होगा थोड़ी देर बाद असीं उह तुहानूं मैच दिखावांगे बहुत वधिया मैच होगा वी उस विच भी जो रेडर ते स्टॉपर बेस्ट होणगे उन्हां नूं साढ़े बहुत सत्कारयोग सुरिंदर सिंह जी ढट जूके वालों 15,000 रुपया दिता जाएगा इस तरह अकैडमिया दे विच भी फाइनल मैच विच जो बेस्ट रेडर ते बेस्ट जाफी होगा उन्हां नूं भी उन्हां वालों 25,000 रुपया दिता जाएगा फाइनल मैच होगा डफर ते धारीवाल का हाँ जी इस करके लाखा साहब मैं पूछा सीगा भी हर साल जिहड़ा है वो पिंड पद्धर चोटी का मैच होंदा है सो प्रमुख पंजाब दीआं दो टीमां जिहड़ियां है वो मैदान दे विच अपना वो पिंड पद्धर का फाइनल खेडणगीआं उधर सुरिंदर सिंह जी ढट साहब ने 25,000 15,000 बहुत बड़ा योगदान है साडियां शुभ दुआवां इहो जिहियां शख्सियतां वास्ते खेड प्रेमियां वास्ते खेड प्रमोटर साडे सुरिंदर सिंह जी ढट साहब दे विचकार पुज्जे होए आ फिर अगली टिंकू दी लाखा साहब जो फकीर सिंह जी सोता का मैं इंडियन एपलस के बोलिया है कि डफर पिंड के लाखा साहब भी बड़े बड़े प्रमोटर ने
प्रबंधक ने और एक लड़की इस पिंड की उस शहर में अपने घरेलू मैंबर के नाल मैच वेख रही सी और उन्हें आख्या अंकल जी मेरा पिंड डफर है, मैनू बड़ी खुशी हुई। और उस लड़की कहती मैनू बड़ा माण महसूस होया है कि अज अमरीका दे विच मेरे पिंड डफर की गल हो रही है। जे मैं गलत ना होवां शायद हरदयाल सिंह मेरे वीर होना की बेटी सी इस पिंड की, सो बड़ा उन्हें माण महसूस किया है जो सोता साहब का है उत्थे पुजन की गल की गई। लो माइक ती हैलो ढिल्लों साहब साढ़े दरम्यान पहुंचे आ, पहले विश्व वर्ल्ड कबड्डी कप में जो खेडे सी उन्होंने साडे क्लब वालों सन्मानित किया जा रहा। महंत साहब प्रिंसीपल हेमरा स्पोर्ट्स एंड वेलफेयर क्लब के प्रधान जी, साडे मैनेजर फकीर सिंह जी, एस एच ओ साहब गढ़दीवाला, विरक साहब एस एच ओ घुमान, दलजीत सिंह जीता अपना अंतरराष्ट्रीय कबड्डी खिडारी, उन्होंने सन्मान दे जा रहे हैं। अगलिया टीमों भी बेनती है भी मैच काफी हद तक नेड़े हो गया। मालवा क्लब मोगा, संतोख सिंह तोखी क्लब गढ़दीवाला, उन्होंने बेनती है भी जल्दी वो ग्राउंड में पहुंचने की कृपालता कर। साडे दरम्यान साडे अपने इलाके के अपने समय के प्रसिद्ध कबड्डी खिडारी पहुंचे आ, डब्बू जी, बब्बू जी ते जापा जी, असी क्लब वालों उन्होंने भी जीएं आखते हैं। हाँ जी प्रोफेसर, इधरले पासे देखो गुरदीप सिंह दी पई हुई कबड्डी रूपी हरखों वाली आ, अब हुशियारपुरिया इंटरनेशनल स्टार खिडारी है, बजी हुई कैंची के कैंची गुट तो लोनी सिख के पकड़ बना ला लत्तां दी, हुण तू डंड बैठका ला ला कौडी हो गई लखां दी गल दूर दी, कौडी होई करोड़ां दी लखां दी गल दूर दी। बाहर सूरमे जूंदा बसदा रहे स्वाद लियाता है, एडे वे गुरदीप सिंह कबड्डी जफा लाना है कोई सौखी गल नहीं। मनी जी ग्राउंड के पानी भिजवा दो, कोच राजेंद्र सिंह जी कहते हैं पानी मेरा ख्याल है चाहिए है, वह कहते होर पानी भिजवाओ मुक गया पानी। लो देखो इधर पास अगली रेट इस गभरू की छाट मा शरीर सर रब वर्गे दर्शक वीर बलिहारे जम है किस जदों का यह मुकाबले अच्छ शुरू हुए है मैदान जिथे मिल गई बैठ के कि फाइनल तक बैठे रहना है, इन्ना समा जोड़ा है कबड्डी ना प्यार है कि कोई मुड़ के थान नहीं मिलनी, बड़ा रश हो जाता है। लो सोहता साहब देखो उधर सोहता साहब तेरे पासे तोते की पई हुई कबड्डी, मौली बैदवन कबड्डी क्लब का होन हार धावी धावा बोल रहा है, चार जापी सुरमे मैदान के ने और चौंचों वेखो सामने संदीप इस समय अवार्ड पिंड का जिथों का जोबन नौजवान उसी पिंड का नौजवान अमृतसर की धरती है और अज नाले है तोता अपनी टीम लिए बहुत सोहना पॉइंट लैके वापस। अगली रेड फिर टिंकू खैरिया वाला मैदान उधर ओरियल जिम, हर पिंड खेड मैदान होने चाहिए है, वड्डे लैवल दे नहीं ते मीडियम लैवल दे जिम होने चाहिए है ताकि नौजवान जिहड़े है चंगे आओ बस सुने बच के गभरूआ। देखो सामने ये है पम्मा, वाह पम्मे है सुहाने पिंड है जंपल 79 सेक्टर का है गभरू, शहीदा वाले चौक गुरु साहब उत्थे शहीदा है बड़ा मशहूर है गुरुद्वारा साहब। और इधर पासे मदन कि थोड़ा बच के कैंची मार ले अपील करता होया क्योंकि साइड तो बजी हुई कैंची कई बार खिडारी नो बड़े वक्त में पा देती है। उधरले पासे देखो रेशम इस समय जामा राय पिंड का रेशम, पैर पुटन गभरू धरती हिलदी धरती हिलदी, एक खेड ताकतां दी नाल हैगी वड्डे दिल दी, धरती हिलदी जदों इहो जिहा गभरू कबड्डी पाउंदा सामने आ गया सूरम पॉइंट मेरी पीरी कबड्डी क्लब का है। चलो सुने पा भी कबड्डी काका इस समय मैदान ठीक धरती मानो मत्था है, उधर अपने अंदाज दे विच स्टेज वाले इस कॉर्नर नूं चारे जाफी चले गए ने, उधर पासे काके की पई हुई रेड के उपर अमन पर कोशिश की बहुत सोनी कोशिश की पर इधर काका पड़ लगे वापस। लो सोनू फिर लै भी सोनू दर्शक जिवें लली वाले संदीप नूं दर्शक उड़ी किते सी भी कदों पॉइंट लैके छाल मारे, अज दे मैदान दे विच ने किते टप के दिखा दे जिवें तेरा अंदाज है पुराने कबड्डी खिडारी सोन रुड़के वाले वांगू, दर्शकों दी निगाहां टिकियां पई है भी सोनू जंप दी पई हुई कबड्डी है। और उधर पासे हल्का जंप
बहुत सोहना खिडारी कबड्डी का है नौजवान। लो अगली रीड देखो सामने मैदान गभरू दी गुरदीप जीरकपुर। कदे सोचा सी भी जीरकपुर इन्ना महंगा हो जाएगा है, अरे खिडारी जिहड़ा है जीरकपुर का नाम रोशन करेगा है। समा आ गया है इस गभरू के हथ वागडोर है हुण उस अपने नगर के नाम रोशन करन दी अपनी क्लब नूं जित्ता दवाउण दी। लो लावी गुरदीप साहिब शुभ दुआवां नौजवान है, बहुत सोहना पॉइंट हासिल किया इस नौजवान ने। अगली रीड रेशम दी, रेशम सॉरी मन्ना, मन्ना इस समय उधर रेशम जिहड़ा कद मन्ना इस समय रीड पाउण लई वधिया होया है। सो वेखदे हैं मैदान दे विच ये भी मैदान जिवें इस वेले सजिया पिया है, एक एक सैकंड जिहड़ा दर्शकों का कीमती है और यह निगाह गड्डियां पईयां ने भी एक पासे प्रमुख क्लबां जिहड़ियां उन्हां दा मुकाबला चल रहा है और अगला मुकाबला भी बहुत होना है और उस टाइगर के नाम नूं समर्पित बनी हुई खेड क्लब का मुकाबला होना है और दूसरी टीम जिहड़ी है लाखा साहब दसणगे। एक पासे सरदार संतोख सिंह जी टाइगर कबड्डी क्लब और उधरले पासे सुखा पंडाल ते नाल ही नौजवान जिहड़ा तोता बीवीपुर का वाह खिची आउंदा तो ही आउंदा है। इस नौजवान की पकड़ पिछों मैनूं लगदा भी लातिया जांदा तां ओ वाह तोते है बगाने पुत जिंदा खोल दिंदे है। पुराने समय च कहना है भी लाता रोपड़िया जांदा है, लाता रोपड़िया जांदा है, रूपवाल ते रोपड़ दे जांदे पुराने समय विच बड़े मशहूर सन। पर एक रूपवाल ढट साहब का पिंड है, एक रूपवाल जिहड़ा है गुराया का एरिया है, जंडियाले वडाले का एरिया है जिथों की छिंज बड़ी मशहूर। लो इधर पासे अगली कबड्डी वेखो सामने मैदान दे विच सिगबरू दी ताड़ियां बजनिया शुरू हो चुकी ने और इस नौजवान की पकड़ पिछों मैनूं लगता भी रेशम हट भी वीर तलुच सिंह तामी साहब। लो इधरले पासे कुलवंत सिंह जी कांता है, समा जिहड़ा है उहदी समाप्ति का ऐलान करते हुए दा समा समाप्त और सैकंड हाफ की खेड जी कुछ समय बाद शुरू होगी। उन्ने समय लिए जिहड़ा माइक है वह लाखा साहब हुण दे हवाले है। अगलियां टीमां नूं मैं पहला भी बेनती कर चुका, हाफ टाइम मैच का हो गया, उन्होंने बेनती है भी वो जल्दी तो जल्दी ग्राउंड में पहुंचन। ये जो मैच तुहाडे सामने हो रहा है मेरी पीरी क्लब कपूरथला मौली वैद क्लब मोहाली का स्कोर जो इस तरह मेरी पीरी क्लब 19 मौली वैद क्लब 18.5 17.5 बहुत थोड़ा फर्क है। बहुत वधिया मैच तुहाडे सामने हो रहा, एक मैं जेडे अपने जिन्होंने लाइटा का इंतजाम किया उन्होंने बेनती है भी वह रस्सी अपने कट्ठी कर लैन साइड से कर लैन। अगलिया टीम मालवा क्लब मोगा ते संतोख सिंह तोखी क्लब गढ़दी वाला वो जल्दी तो जल्दी मैदान में पहुंच। इस मैच तो बाद साडे दरमियान प्रसिद्ध कमेंटेटर मखण अली जी भी पहुंचे आ, उन्होंने बेनती करूंगा वो भी मैदान में जाके अपने मिठे जे बोलन नाल लोगों को निहाल कर। मखण अली जी इस मैच तो बाद मैदान में जाएंगे। हाँ जी मैच शुरू हो गया, अगलिया दोनों टीम भी जल्दी आ जाओ। हाँ जी प्रोफेसर लो सैकंड हाफ की खेड शुरू है और फिर इधरले पासे मन्ना है, दोनों टीमों ने साइड चेंज कीतिया ने पिंड वाले पासे मैदान मौली वैदबन कबड्डी क्लब ते दूसरे पासे जिम वाले पासे मीरी पीरी कबड्डी क्लब का नौजवान मन्ना पड़ लगे वापस। नाम कुलजीत सिंह है, कुलजीत और कबड्डी जगत के जिवें बलविंदर सिंह नूं माण हासिल होया है, एक शब्द मिले है फिडा है, किसी ने फिडू कहा है, इनू मौला है। लो देखो सामने गुत्थम गुत्था हो पाने चप्पा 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 चरखा चलिया पा मैदान दे, सारियां दी निगाह टिकिया पईयां ने। इस नौजवान की पकड़ विचों निकलना मुश्किल लगता है पर हौसले बुलंद ने बहुत सोहना जफा लाया। यह रूबी हरखू वाली है, वाह रूबी ने रिस है, एक सेठी एक रूबी दो भरा जिहड़े संत महात्मा लोगों की धरती है। सो अगली कबड्डी पाने आ भी नौजवान रेशम भाव एक कबड्डी नौजवान है। कुलवंत सिंह जी कांता नूं बिसल मारनी पई है भी नौजवान है, इन्ना ब्रेक नहीं हो सकती, कंटीन्यूटी रहनी है। उधर गोगा जी कि फटाफट कबड्डी पावे नौजवान, मैच बड़ा चोटी का है, यहोजी ब्रेक जी है वो बर्दाश्त नहीं करते साढ़े दर्शक। लो देखो उधर पासे रेशम इस समय रेशम जामा राय पिंड का वासी, उधर पासे छोटे जे कादा जिवें सीतू पत्तर ने पहले मैच में जफा लाया है पर इस वेले
हालात बने हुए जिम्मे बहुत सोना पॉइंट लेके वापस रेशम रंग सूहा लाल हो गया है। अगे गुरदीप अगली कबड्डी पौड़ी रिशपाल तो जिदा कद है पुराने कबड्डी खिडारी आनंदपुरी है रिशपाल तो जिदा कद इस नौजवान का देखो सामने सोहना सुनखा जहा गभरू मैदान पल्ले गभरूआ उधर फिर कोशिश की रूबी ने पर गुरदीप पॉइंट लेके वापस पॉइंट मौली बैदबंद है। आ भी नौजवान कमलजीत काला मिया विंडी है अमृतसर चाटी विंड भिखी विंड मिया विंड बड़े मशहूर नगर ने और दूसरे पास बड़े वीर निमे ने भी कबड्डी खेडी है और दूसरे पास देखो सामने इस वे काला मिया विंडी है अमृतसरिया काला है और उधर पास आप ही जजमेंट उधर गोगा जी साढ़े की बाल दरी तो जाफी का पैर बार फाउल होया और पॉइंट मीरी पीरी कबड्डी क्लब का। अगले मैच दिया मालवा कबड्डी क्लब तो दूसरे पास संतोख सिंह जी टाइगर कबड्डी क्लब हुशियारपुर वो टीम तैयार हैं। देखो इधर पास काका वाह काके उधरले पास देखता रमीदी वाला गबरू जौल करता हुआ कोशिश देखो सामने बिल्कुल डीते मुकाबला पर पॉइंट मौली बैदवान का फिर अगली रेड दर्शक फिर चाहे भी वह सिचुएशन बन गए और सारा मैदान जरा ताड़िया ना गूंज उठूगा लो कबड्डी जग दे जंप की पई हुई रेड है। इस वेले चार जाफिया किनू चुनता है जा चार जाफिया कि जाफी इस नौजवान के ना दो हथ करता है और अद्धा क समा बीत चुका है पर गोगा जी कहते हैं पॉइंट सोनू का पॉइंट मेरी पीरी कबड्डी क्लब का चल भी तोते है पा कबड्डी नौजवान है गुंदमा शरीर हल्का कद परमा जोसा इस नौजवान का है पई हुई तोते की कबड्डी खिलाड़ियां बाव है चौं बिचो रूबी खबी कनी भगवान देखो अगले पासे रमीदी वाला गभरू भज के पे है यह है जौल रमीदी वाला नौजवान रमीदी वह पिंड है जिस रमीदी ने नरपैशा पैदा किया है जिस रमीदी ने सरबण रमीदी पैदा किया है जिथे की चैंपियनशिप के उस समय के मुख्यमंत्री सरदार प्रताप सिंह जी कैरों भी हाजिर हुए सन और उन्होंने मान सम्मान किया गया सरबण सिंह जी वालों कबड्डी कोच लाया गया पंजाब स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के सो उस सरबण बल का पिंड है इस नौजवान जौल जाफी का पिंड रमीदी अगले दी मना वाह मन बहुत सोहनी रेड पर मेरा ख्याल है भी डबल टच हो गया है और उधर पासे गोगा अपील करता भी नौजवानों जो साडा फैसला असी बड़ा नाप तुल के देवे साडे लिए सारे सारे बराबर ने और सैकंड हाफ की खेड का मुकाबला इस समय उधर पानी की सेवा इधरले पासे कुलजीत फिर ओ नेरी साहब मैनू लगता भी कुंडिया के सिंग फस गया फड़िया हुआ गिट पासे बाज वांग उड़ जाईदा चित करके बड़े खब्बी खान यार जदों कौडी पाउंदे है गूंजे ताड़िया ना सारा ही मैदान कैलीफोर्निया के खाधे हुए बदम अज नौजवान है ये जो वापस जाके ना पंजाब की धरती तो जाके खिडारी वापस जाके अमरीका खेलते हैं पूरे फिट हो जाते हैं फिर पता लगता है भी ये चुस्ती भी बद गई है जुगती भी बद गई है उधरे पासे बड़ा फुरतीला खिडारी नौजवान पम्मा सुहाने वाला वाह नहीं काला मियां विंडी है इधरे पास इधरे पास काला मखण पिट थपत मार रहा है भी नौजवान है एक अंक इस टीम के खाते जोड़िया है जो जित का कारण बनेगा उधरले पासे गुरदीप सिंह की अगली कबड्डी कि वह सोहनी खेड कबड्डी की वह सोहनी खेड कबड्डी की एक खेड के शैल शबीले ने गभरू जो रंग रंगीले ने जो चुस्त ते फुरतीले ने दौड़ दे इंज हठीले ने रफ्तार जिमें है गड्डी की वह सोहनी खेड कबड्डी की वह सोहनी खेड कबड्डी की अज दुनिया के नक्शे से कबड्डी का नाम है वो देश भावें विश्व कबड्डी कप के आप कहने भी मैच वन साइडड बहुत सारे पर आप उड़ीक करनी चाहिए है वो देश जोड़े है उन्होंने विश्व कबड्डी कप के हिस्सा लेने कबड्डी कप गल है जिमें कुछ देशों लड़कियां ने बहुत दिलचस्प मैच खेडे है इंग्लैंड की टीम जी है जो सैकंड आई है और उधर पास और दूजे देशों दी टीमां भी जिहड़ी है आने वाले समय में पूरी ट्रेंड होणगियां इत्थों कोच जाणगे ते होर दिलचस्पी वध आओ अगली रेड मीरी पीरी कबड्डी क्लब दा सोनू चल भी सोनू पा भी कबड्डी गभरू आ लो देखो इधरले पासे मैदान दे विच सोनू लै भी सोनू ललिया वाले संदीप दे उस छाल वांगू
तेरा जंप उड़ीक दे है और बड़ा तजर्बे कर खिडारी गुरदेव सिंह जी नू माण है, इब्राहिम नू माण है, कपूरथले नू माण है, मीरी पीरी कबड्डी क्लब नू माण है, पंजाब नू माण है, विश्व की कबड्डी नू माण है। और देखो इधर पासे देखो सामने नौजवान सुनो, देखदा भी समय बड़ा थोड़ा समय अपनी ए चाल दे विच कई वार थियाड़ा साहब बैठे है सिकरी वाले अंटेरियो खालसा दरबार टोरंटो वाले उन्होंने अंटेरियो खालसा दरबार ले भी नौजवान कई साल खेडे है सो भी साढ़े विचकार पुजे हुए है। देखो सामने मैदान दे विच कुलजीत, हाँ छड़ भी छड़ गबरुआ पिसल बजी है इसे करके तलोचन सिंह जी तामी इशारा करते हो लो वाटर ब्रेक है और साढ़े सत्त मिनट का जोड़ा समय होर मिलेगा और फिर अगलिया टीम मालवा कबड्डी क्लब ते दूसरे पासे सरदार संतोख सिंह टाइगर कबड्डी क्लब वो दोनों टीम मैच लिए तैयार रहन गई है और कुछ समय लिए माइक शविंदर सिंह जी लाखा साहब तुहाडे नाल सांझ पाउणगे। अगलिया टीम मैं काफी बारी बेनती कर चुका मालवा क्लब संतोख सिंह तोखी क्लब गाधीवाल वो टीम एंटर क्यों नहीं कर रही मैच जिहड़ा बिल्कुल खत्म होने के किनारे आ दोनों टीमों बेनती है भी जल्दी तो जल्दी ग्राउंड के पहुंचन उस तो बाद फिर उस तो अगला मैच जिहड़ा इंटरनेशनल क्लब मोगा एडमिंटन क्लब कालकाला वो भी टीम उस मैच तो बाद तैयार हैं। मालवा क्लब मोगा से संतोख सिंह ढोखी क्लब गढ़दीवाला वालों बेनती है दो मिनट के ग्राउंड के एंटर किए जाए। अगले मैच दिया दोनों टीम तैयार रहन अठ अकैडमी है इक्कीवें गोल्ड कबड्डी कप लई जूझरिया ने स्वर्गीय अमेर सिंह सहोता बहुत बड़ा योगदान है बड़े समाज सेवी और महंत रविंदर दास जी डेरा बाबा चरण शाह बहादुरपुर वाले हर साल की तरह साढ़े विचकार पुजे है यहोजी शख्सियत दे आने के नाल खिडारियों जो आशीर्वाद मिलता है और जिंदगी दी तरक्कियां मानते ने सानू बड़ा माण है संत बाबा रविंदर दास जी होना और उन्होंने नाल डेरे तो आए हुए प्रमुख शख्सियतों का हार्दिक स्वागत है। लो वेखो सामने अगली कबड्डी फिर मैदान के हिस्सा नौजवान की अठारह और नौजवान जाफी कोशिश कर रहा दूसरा है उलझ पर कोई नहीं गोगा कहता भी स्ट्रगल जी कंटिन्यू रखो वो अपने आप नूं कंट्रोल नहीं कर सकया है जाफी जिहड़ा है इस सिचुएशन से भी उसनों टच भी बचाना पे है और छाल भी वादी पी पर इंटरप्शन जिहड़ी मन्नी है साडे अंपायर ने कि उस रेडर नूं जिहड़ा इंटरप्ट किया है। लो इधरले पासे गुरदीप अगली रेड पाउणी लै भी गुरमिंदर सिंह उधरले पासे सिख सरदार गबरू यह है कोठे चठा पिंदा नौजवान पर गुरदीप देखो सामने जिवें कहिंदे हुंदे मेहरदीन जिहड़ा कद है इस नौजवान का है मेहरदीना जे रब की मेहर हो फिर आड़ के बंदा पहलवान बनता है रब की मेहर होंगी है संगतों का प्यार होंदा है सहयोग होंदा इलाके का है तो खिडारी जिहड़ा है फिर रुस्तम बनता है। बलविंदर सिंह जी फेडा ने जब अठवीं क्लास जाए मिडल स्कूल दे विच कबड्डी खेडी तो पीटी साहब ने पहचानिया भी ये आने वाले समय का रुस्तम है और रब की मेहर हुई संगत ने प्यार किया है और उस नौजवान ने मेहनत की अज भी देखो सामने बलविंदर सिंह फेडा रुस्तम साढ़े विचकार है तो दुनिया नूं चा चढ़दा है असी कुछ समय बाद जो समय एन पूरा जोबन ते होवेगा इकट्ठ उन्होंने मैदान दे विच सदिए तुहानूं उन्होंने दर्शन करावांगे। लो कुलजीत बहुत फुर्तीला खिडारी जोशीला खिडारी पब्बा दा छोला खिडारी इंटरनेशनल स्टार खिडारी बहुत सोहना पढ़ लगे मौली बैदवन कबड्डी क्लब के इस अंक का वाधा करता होया आ भी रेशम पा भी अगली कबड्डी नौजवान है जे लोर नाल कहते होंगे कि लोर नाल बंदा ढोल अगे नचदा है जोर नाल खेड़दा कबड्डी नहीं थकदा नाल जुगती जे होवे गल सोने ते सुहागे दी डफर दी ग्राउंड बड़ी मशहूर है दुआबे दी बड़ी मशहूर है दुआबे दी बहुत ही वधिया ग्राउंड है एक सार है रेडर वास्ते भी वधिया है जाफ वधिया है सो बड़ी दिलचस्प सोहनी वधिया ग्राउंड
और टेक्निकली वधिया ग्राउंड उधरे पासे काका है और दूसरे पासे लखा, एक पासे काका है दूसरे पासे लखा है और बहुत फसवा मैच है और एक पासे मक्खन सिंह धालीवाल टीम के कोच और दूसरे पासे मौली बैदवान की चार जाफी वेखते हुण इस नौजवान सुन वाह मारी छाल आनू कहिंदे जंप देखो जंप मारिया ना लाखा साहब सोता साहब करती गल मेरे मेरे सिरे दी पर जे पॉइंट भी लैके आ गया फिर स्वाद की गल हो जू वाह तजर्बे बड़ी ठम्मे ना उन्हें एन स्टडी करके अखां विच अखां पाके जाफी दे फिर अपने जंप का मुल बधा दिता है नौजवान ने पॉइंट भी हासिल किया सुधरी पासे देखो सामने महताब सिंह यह है महताब अमृतसरिया राजो की पिंदा है और उधरी पासे नौजवान कुलजीत पढ़ लिखे वापस चल भी मन आप भी कबड्डी नौजवान है उधर महताब अगले जफे लिए तैयारी करता हुआ पर इधरे पासे मन्ने की पई हुई रेड अगले मैच दी टीमों के दोनों टीमां जिहड़ियां साडे कोल मालवा कबड्डी क्लब ते मोगा सरदार संतोख सिंह जी तोखी कबड्डी क्लब गढ़दी वाला है वो भी टीम के खिडारी मैदान के आ गए हैं लो दूसरे पासे मन्ना है आउंदा छुकदा नौजवान हंध्यावली पासे नूं कि गोल गया दायरा दोहन दे विच सिधे चढ़ जांदा चा जा खिडारी विच दिसदे जाइए बल्ले हारे जिने काढ़े दी कढ़ी खेडनी कबड्डी यारो खेडनी कबड्डी कई हुण खेड देती कई खेड छड़ी उधर गुरदीप खेड रहा कबड्डी नहरी सह तलोचन सिंह जी इशारा करते हुए पॉइंट मौली बैदवान कबड्डी क्लब का है प्रिंसीपल हेमराज स्पोर्ट्स क्लब डफर जिला हुशियारपुर की प्रबंधक कमेटी जी इक्कीवें गोल्ड कप लई वधाई की हकदार है और दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद है जो वड्डी गिणती दे विच हर साल की तरह इतने पुजते हैं उधरे पासे अमृतसरिया इस समय वह वाह सुने कमलजीत अमृतसरिया है नौजवान मियां विंडिया काला जो इटली ले भी खेडिया पहले विश्व कबड्डी कप के इस नौजवान ने तुसी इटली लई खेडदा वेख्या है और अगली कबड्डी फिको सामने काके की उधर गुरमिंदर और नाल ही लखा है उधर महताब उधर जौल पॉइंट काके का पॉइंट मौली बैदवान कबड्डी क्लब का चल भी सुने आ भी रेशम सिंह आप आ भी नौजवान अगली कबड्डी अज मैदान के लख लख की कबड्डी पैन वाली गल हो पई है सो वख वख देशों तो जिमें साडे वीर पुजे है उधर साडे बिल्ला वीर मनीवीर का वड्डा वीर जिन्हें 2 लाख रुपए के नाल मनी जी दस दिया भी योगदान पाया है और नाल ही मुबारक भेजी है भी अज दे इस कबड्डी क्लब के सारे खिडारियों मुबारकबाद लाओ सामने तीली तो लौंग लौंग तो कोका बन वाली गल हो पई है मैदान के फड़िया होया गिट है भूरा सिंपली साहब का भाव भूर है एक भूरा ढिलवा का है थानेदार लगे पंजाब पुलिस के ओवर 40 की टीमों के खेडता है और एक भूरा थोड़े तो सामने सिंपली साहब का है और दूसरे पासे कुलजीत अगली रेड पाउण लई उधरे पासे फौजी शाम 84 वाला है नौजवान वाह फौजी आ नहरी सह ईवनिंग 84 शाम 84 फौजी हाथ खड़ा कर नौजवान है उधरे पासे फौजी नौजवान बड़ा मशहूर खिडारी अज देखते हैं भी इन्होंने गभरुआ के मुकाबले और समा कढ के विशेष तौर पर सारे आए दर्शक जिहड़े है एक एक मैच ना आनंदित हो जाएंगे और फिर घर घर चर्चा हो भी स्वाद आ गया डफर के कबड्डी कप का है और दिन बहुत सोहना लगा इकट्ठ बहुत वधिया सी खिडारी सुपर डुपर सीगे मैच बड़े फसमे सीगे आ भी गुरदीप आ भी नौजवान है अगली रीट उधर महताब सिंह जौल ते गुरमिंदर ते लखा चारी बिल्कुल तैयार 30 ते 29 29 तो 28 28 तो 27 26 हो चुके हैं समा जिहड़ा है उल्टी गिनती शुरू होई होई है जिवें राकेट छड्डण आउंदा है जिवें सैटेलाइट छड्डण वेले 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ते फिर उड़ जांदा है राकेट उड़ जांदा सैटेलाइट मंगल ग्रह वाले पासे नूं सो इसे तरह देखो अजे 10 सेकंड है उधरली पासे देखो समा है नाल ही लखा कोठे जट्टा दा जिस नौजवान ने बहुत सोहना जफा लाया और मीरी पीरी कबड्डी क्लब दे अपने कोच का माण बधाया अपनी टीम का माण बधाया और हल्की हल्की 12वीं गप हो रही है अगले मैच की तैयारी हो चुकी है उधरे पासे कमलजीत एक कमलजीत सिंह जी चट्ठा जाबसे इंडियाना स्टेट है शिकागो के नाल गैरी तो शुरू होकर ओहायो तक जा लगती है 65 नंबर फिर शिकागो तो जाता हाईवे इंडियनैपलिस नो और उत्थे फिर तीरथ सिंह जी टवाल होनी जिमी बराड होनी पिंके दरड़ होनी उस शहर के कबड्डी कप कराते हैं बड़ा चोटी का कबड्डी कप कराते हैं जिथे साढ़े वीर कमलजीत सिंह जी चट्ठा उन्हों का सहयोग है
और इस कबड्डी कप ले भी कमलजीत सिंह जी चट्ठा साडे मुख स्पोंसरां विच ने। लो इधरे पासे काके दी रेड जौल, काके दे जौल दा मुकाबला है, डक पावेगा नहीं। बहुत सोहणी कोशिश कीती कि मैं इस नौजवान का गिट्टा चुका है, सुट लुआ थले कैंची मालमा गुथम गुथा होला है, पॉइंट मेरी टीम नूं मिल जावे। पर साहब हथ वड्याई है, उस साहब दे हथ है वड्याईयां जिन्हों महाराज सच्चे पातशाह ने वधाउणिया है, जिन्हों वड्याईयां देनी है। सो इस मुकाबले विचों किहड़ी टीम जीती है, किन्ने अंकां दे फर्क दे नाल जीती है, साडे स्कोरर वीर लाका साहब नाल संपर्क करनगे ते अगले हुक्म जिहड़े है लैके साडे लाका साहब माइक ते। हाँ जी, आ जिहड़ा मैच तुहाडे सामने होया मीरी पीरी क्लब कपूरथला ते मौली वैद क्लब मोहाली दा, मीरी पीरी क्लब दे 39 नंबर ते मौली वैद क्लब दे नंबर ने 31.5। मीरी पीरी क्लब जिहड़ा इस मैच विच जेतू रहा, अगला मैच मालवा। दोस्तों मैच तुसी वेख ही लिया, मैच जिहड़ा मीरी पीरी कबड्डी क्लब कपूरथला ने जित लिया। मीरी पीरी कबड्डी क्लब दे रहे ने 39 पॉइंट और मौली वैद कबड्डी क्लब मोहाली दे रहे ने 31.5 पॉइंट। और नाल ही मखन हकीमपुर जी जी कमेंट्री है तो सुनने वाली सी। इस तरह के होर भी बहुत सारे मैच साढ़े को अवेलेबल ने, एक मैच असी तो सिलेक्ट किया जिन्होंने तुम हमें क्लिक करके देख सकते हो, ना ही साढ़े यूट्यूब चैनल में सबसक्राइब करना भी नहीं भूलना। साढ़े इस तरह जुड़े रहो, तो बहुत बहुत धन्यवाद।